हेलो प्रीति जी, आपके लिए बहुत बेहतरीन लव शायरी का वीडियो रहा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा प्रीति जी। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करते हैं कि काश मेरी ज़िंदगी का अंत कुछ इस तरह हो, कि काश मेरी ज़िंदगी का अंत कुछ इस तरह हो। प्रीति जी, मेरे कब्र पे बना उसका घर हो, वो जब सोए ज़मीन पर, वो जब सोए ज़मीन पर, मेरे सीने से लगा उसका सर हो, मेरे सीने से लगा उसका सर हो।